एवरीवन, कैसे हो आप लोग। वेलकम टू माय चैनल बिहारी ब्लॉगर पूजा और मैं हूँ पूजा। सो गाइस, आज मैं एक और रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के पास, क्योंकि मुझे कमेंट आए हैं, 2-3 कमेंट्स आए हैं मैं नोज सिंजिंग चैलेंज करूँ, नोज ब्लोइंग चैलेंज करूँ। तो मैंने सोचा कि दोनों का एक साथ ही हम कर देते हैं, क्योंकि नोज सिंजिंग होगी तो डेफिनेटली ब्लोइंग भी होगी। तो मैंने सोचा कि तो फिर किस चीज़ के साथ किया जाए, तो फिर मैंने उसका निकाला है तो ये रेड चिली के साथ। क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि जब रेड चिली खाने में डलती है और उसका जो छौंका लगता है तो नाक में जब जाता है तो कितनी फटाफट छींक आने लगती है, खांसी होने लगती है। और इसको तो मैं डायरेक्ट नाक में डालने वाली हूँ। तो कैसा होगा, कैसा एक्सपीरियंस होगा, आई डोंट नो कि कैसा एक्सपीरियंस होने वाला, मेरी क्या हालत होने वाली, क्योंकि मैंने इससे पहले ऐसा कुछ ट्राई नहीं किया है। और कुछ लोगों को मैंने देखा है जिन्होंने ग्रास के साथ किया है, किसी ने टूथपिक के साथ किया है, किसी ने हेयर क्लिप्स के साथ किया है। तो मैंने सोचा ऐसा क्या ट्राई किया जाए कि थोड़ा सा डिफरेंट हो, तो इसलिए मैंने रेड चिली के साथ करना सही समझा। और आज मेरी साड़ी भी रेड है और चिली भी रेड है, मेरी हालत रेड होती है, ब्लू वाइट क्या होती है। तो उसके लिए तो आपको वीडियो देखना होगा, वीडियो को फुल सपोर्ट करना होगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये रेड चिली है, इसको मैं जलन हो रही है। काफ़ी तेज लगता है नाक के अंदर जाके, नाक लहरने लगी है। फिर से ट्राई करते हैं। लग रही है नाक में। पानी आना शुरू हो गया है। मुझे नोज ब्लोइंग चैलेंज जो आया था वो अखबार के साथ आया था, तो मेरे पास फिलहाल न्यूज़पेपर नहीं है, तो मैं टिश्यू के साथ ही कर ले रही हूँ। नाक जो है वो लहरने लगी है, हिम्मत नहीं हो रही है। इसमें देखते ट्राई करके।
काफी तेज आया। उसे भी पानी आ रहा, आप देख सकते हो। क्या क्या करना पड़ रहा है वाईटी पे आके। लास्ट राउंड है क्योंकि मेरी दोनों नाक बहुत ज़्यादा डर रही है। ठीक नहीं आ रही गाइस, बहुत तेज मेरी नाक लहर रही है। तो इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकती गाइस, मेरी आँख नाक सबसे पानी आ रहा है, तो इससे ज़्यादा मैं और नहीं कर सकती। और करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है क्योंकि रेड चिली आप लोगों को भी पता है कि कितना ज़्यादा रिस्की होता है। मेरी दोनों नाक अभी बहुत ज़्यादा लहर रही है। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड कर दे रही हूँ। आई होप आप लोगों ने वीडियो को एंजॉय किया होगा, और वीडियो को एंजॉय किया है तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मेरे दिन में तरेगा नज़र आ गए। सो कैसा लगा, आप लोगों की रिक्वेस्ट पूरी करने की कोशिश करूँ, आप लोग भी उतना ही सपोर्ट देना गाइस। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो या फिर किसी अच्छे से ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। और भी कोई चैलेंज देखना हो तो बता देना, पर थोड़ा सोच समझ के चैलेंज दिया करोगे। ऐसे क्या करवा रहे हो वाईटी पे आके। चलो बाय।